नमस्ते, मैं आपका वेट डॉक्टर हूँ। सर्दियों में कुत्तों और बिल्लियों पर दोनों में सांस की बीमारियां काफी बढ़ जाती हैं, खासकर जब तापमान अचानक गिर जाता है। सबसे आम समस्या है कैनल कफ। कुत्तों में सूखी तेज खांसी दिखती है और बिल्लियों में छींक, नाक बहना या आंखों से पानी आना। ऐसे में उन्हें ठंड, हवा और भीड़ से दूर रखें। ठंड में कई बार हल्की सर्दी या स्निफल्स हो जाते हैं, नाक बहना, हल्की खांसी या सुस्ती। ऐसे में उन्हें गर्म कंबल दें, लेकिन फ्लू और निमोनिया ज्यादा गंभीर हो सकते हैं। अगर खांसी बढ़े, बुखार आए या खाना कम हो जाए तो तुरंत अपने वेट डॉक्टर को दिखाएं।